क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग सोने के बाद खर्राटे लेते हैं क्योंकि जब वे सोते हैं उनकी गले की मांसपेशियां आराम से हो जाती हैं। इससे उनका हवाई मार्ग बंद हो जाता है। सोते समय जब हम सांस लेते हैं तो हवा बहुत जोर से गले में प्रवेश करती है। इसके कारण गले का मुख्य कैम्बर कॉलम हवा के दबाव से दब जाता है, जिससे खर्राटे की आवाज आती है। अगर खर्राटे की आवाज बहुत ज्यादा हो तो स्वास्थ्य की जांच के लिए डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए।